बच्चों, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम ड्रॉ करेंगे शिप। तो चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ब्लैक कलर, देखो बच्चों, हमने शेप ड्रॉ कर लिया है। अब हम इसमें कलर करेंगे स्काई ब्लू कलर, रेड कलर,
शिप ड्रॉ भी किया और इसमें कलर भी किया। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। बाय।